और फ्रेंड्स बॉक्स कंटेंट की बात करें तो यहाँ पे एक रिमोट है, रिमोट डिसेंट क्वालिटी का रिमोट बोल सकता हूँ मैं। और यहाँ पे ये केबल भी दिया गया है, ये बैटरी भी दिया गया है, ये मैनुअल गाइड आया है इसके साथ में, और साथ में ये वो QR कोड स्कैनर। तो ये सब चीज़ें बॉक्स के अंदर मिलता है। सेटअप में आप देख सकते हो क्या क्या देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप LOXR ये सब सेटअप कर सकते हो। HDMI का सेटअप, USB का सेटअप देखने को मिल जाता है। साथ में ये भी ऑप्शन देखने को, ऑप्टिकल वायर भी सेटअप कर सकते हो। और यहाँ पे छोटे छोटे स्पीकर है लेफ़्ट और राइट, यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा हुआ है LR लेफ़्ट राइट, वो आप कनेक्ट कर सकते हो इजीली यहाँ से। बाकी का 2 रह गया FL FR और ये जेन, ये साउंड बार है, यहाँ से कनेक्ट कर सकते हो। बैक साइड है, आप देख सकते हो। यहाँ पे ये पावर केबल निकला गया है यहाँ से। ये पावर केबल मैं उसके अंदर लगाऊंगा, इसकी साउंड टेस्टिंग करेंगे, देखेंगे कि कैसी क्वालिटी है। Connected. And watch me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. डोल्बी एटमॉस इसमें ऑलरेडी आपको मिलता है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अपना जो साउंड बार है बिल्कुल टीवी के नीचे या कंप्यूटर के नीचे ही रखें, जैसे कि मैंने रखा हुआ है, आप देख सकते हो। ये साउंड बार तो सामने हो गया, और जो मिनी स्पीकर है कोशिश करें वॉल में या फिर इधर चारों मतलब तो पीछे साइड में लगा सकते हो। तो इस तरीके से आपकी क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त दिखनी है। मूवी देखना है तो मूवी वाले बटन पे आप क्लिक कीजिएगा, जो इसमें मूवी मोड देखने को मिलता है। म्यूज़िक सुनते हैं तो म्यूज़िक वाले मोड को सिलेक्ट कीजिएगा। तो इस तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। आई होप कि वीडियो पसंद आया, आप इंस्टॉलेशन करना सीख गए होंगे। वीडियो पसंद है लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।